अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप लोग खैरियत से होंगे। आज जो मैं आपके सामने वीडियो लेकर आया हूँ वो है एक टाइनी ऑफिस, आप इसको कह सकते हैं कंप्लीट ऑफिस फॉर कंस्ट्रक्शन साइट। इसमें एक मैनेजर रूम है, एक अदर रूम है जो स्टाफ के लिए है, जिसमें वर्क स्टेशन लगा हुआ है, अटैच बाथ, दोनों रूम्स के साथ अटैच बाथ है। मैनेजर रूम हमने इनको पूरा कंप्लीट फर्निश करके दिया है और आप इस वीडियो में आप देखिएगा कि इसमें हमने एक छोटा किचन भी दिया है जो स्टाफ के लिए, जो चाय वगैरह या बर्तन धोने के लिए उसमें यूज़ कर सकते हैं। मैनेजर रूम में फुल फर्निश है, सोफ़ा सेट है, विजिटर चेयर्स हैं, फ्रिज है, माइक्रोवेव ओवन है। ये किचन भी हमने इसमें दिया है। उम्मीद है वीडियो आपको पसंद आएगी। वीडियो देखते रहें, लाइक करते रहें, शेयर करते रहें। और अगर आप लोगों की भी इस तरह की कोई रिक्वायरमेंट है तो इस वीडियो के आखिर में मेरा नंबर आएगा, आप लोग मुझसे कांटेक्ट कर सकते हैं। तो देखते रहिए हक्संस इंजीनियरिंग के चैनल को, सब्सक्राइब करते रहें, शेयर करते रहें।
Subscribe my channel and press the bell icon.